गाइस मैंने कैमरा लेंस ऑर्डर किए थे तो हमारा पार्सल आज आ चुका है। तो चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। दिखने में तो गाइस अच्छा है, लेकिन अब इसे खोल के देखते हैं ये अंदर से कैसे हैं। गाइस क्वालिटी कुछ खास नहीं दिख रही है इनकी। ये माइक्रोमैक्स है, ये ओके कॉलिंग है, दोनों हैं। और इन्हें आपके सामने ही मोबाइल पे मैं लगा के देखता हूँ। अभी आप इस नॉर्मल कैमरे से देख रहे हैं और अब इस कैमरे से आप देख रहे हैं तो आपको कैसा दिखाई दे रहा है। हाय गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।